अपने दोनों मिस्त्री लगे हैं खोलने में, गाड़ी का तहस नहस कर रहे हैं। अजय सेठ अपना एस अलॉय सब ले ज़्यादा टाइम लगे, चक्का में तो सलेंसर के पाछे पड़े एती रे उल्टा वाह सब मतलब खोले के बजाय मन टाइट करा। तो आज अपना अजय भाई फुल मेहनत कर रहा है। बल्लू से ये क्या कर दिए देखो, हॉल अपना गाड़ी का दोनों गाड़ी खुला पड़ा है, एक में स्पोक अलॉय और एक में अपना एस अलॉय, दोनों को चेंज कर रहे हैं आज। वापस चले गए सूर्यान तो अपना ब्लॉक शुरू हो गया। ट्राइपॉड अपना और वो पड़ा अपना 11 पॉइंट का एग्जॉस्ट, 11 पॉइंट का एग्जॉस्ट का साउंड। तो अपना स्प्लेंडर एक नंबर लग रहा है इसमें, स्पोक अलॉय। हाँ स्पोक अलॉय में हो गया लाडले। साकब का हाइट बढ़ाने वाला ना, लगाओगे तो इसको घिस के लगाना पड़ेगा। जो ये वाला अपना बूस्ट न बदलू। हाँ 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 लाडले। ये देखो दोस्तों, किक से स्टार्ट नहीं कर सकता। चार गियर में स्टार्ट कर रहा है, वो भी किक में। हाँ देखा मला पकड़ दो। काम का टाइम हो गया, अपना भैंस है तो इनको लेने आ गए। वैसे अपना एग्जॉस्ट बढ़िया काम आता है भैंस खेलने के लिए। नाला उस पार था, फिर नहा लिया अभी। नीचे आन दे, नीचे आन दे। बोलो तेरा खोल ले आने कुछ ना अरे को ठेला कर ले आने दबे धारे बेगी चल। हाँ बस ले आई चल ले चल ले ओवर एक दिन पास मत ना लागो ले। है ना बने माह नहीं लागा छतरी फतरी अपने दोनों मिस्त्री लगे हैं खोलने में, गाड़ी का तहस नहस कर रहे हैं। अजय सेठ खोल खोल। अपना सामने का मडगार्ड निकल गया और इसमें एक चक्का फिट भी हो गया। इसको यहाँ पर रख दो, अपना एस अलॉय। अबे सब ले ज़्यादा टाइम लगे, चक्का में तो सलेंसर के पाछे पड़े हैं। एती रे उल्टा वाह
सब नट लोग खोले के बजाय तो मन टाइट करा था। तो आज अपना अजय भाई फुल मेहनत कर रहा है बल्लू सेठ कि क्या कर दिए देखो हाल अपना गाड़ी का। दोनों गाड़ी खुला पड़ा है, एक में स्पोक अलॉय और एक में अपना एस अलॉय, दोनों को चेंज कर रहे हैं आज। पापा चले गए सूर्यान तो अपना ब्लॉक शुरू हो गया। ट्राईपॉड अपना और वो पड़ा अपना 11 पॉइंट का एग्जॉस्ट। दोस्तों हमारे लिए बन रहा है शरबत और तो लगे हैं अपने दोनों मिस्त्री। ये दोनों मतलब ना कोई काम नहीं कर रहा है, बस मेरा काम बिगाड़ रहा है। जितना भी मैं मेहनत कर रहा हूँ उतना। ये देखो इसका हाल देखो क्या कर रहा है। ड्रिलिंग मशीन चला था ये तो और बड़ा भैया गोल गोल रानी खेल रहे हैं। दोनों का दोनों काम कुछ नहीं कर रहे हैं, बस मेरा टाइम वेस्ट कर रहे हैं। हाँ महाराज असना मिस्त्री करिया। तो दोनों मेरे मिस्त्री भाई लोग ये देखो काम कुछ नहीं कर रहे हैं, बल्कि काम को मेरा बिगाड़ रहे हैं दोनों के दोनों। ये बल्लू हाँ जी लोटम पीबे लोटम का पीबे यार। ओहो शरबत पानी चल रहा है अपना। घर का फैन लगा है, हमने थोड़ा जाने का घर का फैन तुमको पता है कि घर का फैन है, हमको पता है। गाड़ी को थोड़ी ना पता है कि ये घर का फैन है। चल चल जल्दी पी के वापस करा। तो दोस्तों फाइनली दोनों में साला कुछ होने वाला है। देना कर 100 साल का। अरे 1 साल कहाँ पे क्या तिरद गाँव कौन है सर नहीं फेंके तो पूरा हो। तीन बिगाड़ा काम बिगाड़ा, तीनों का काम कुछ नहीं हो रहा, बाकी काम बिगाड़ बस रहे हैं। कैसे बोल दूं और इसे लगी ना ए आई हाँ उसी को कोई बात है। एग्रा पाउच का एग्जॉस्ट का साउंड सुनाते हैं। अजय दोस्त बन गया तो चैन ज़्यादा टाइट कर रहा है, ढीला करे बाकी। अपना दूसरा गाड़ी बचा है उसको चक्का फिट करेंगे। तो फाइनली अपना लल्ला तैयार हो गया और ये रहा अपना स्पोक वाला स्प्लेंडर अपना छोटा। हाय
मेरा दिमाग ख़राब हो गया। बाकी दो तीन तिगाड़ा काम बिगाड़े, तीनों को लगे काम पे अपने। इसका एग्जॉस्ट घर पे और पड़ा है, सिंपल वाला वो एग्जॉस्ट है। चल लगा आप खोलो दस। तो दोस्तों फाइनली दिन भर की मेहनत के बाद अपना दोनों का टायर एक्सचेंज, अलॉय व्हील चेंज हो गया। हेडफोन लगा गाना सुनता रहता है दिन भर, पगला आ जाएगा। बल्लू बॉस क्या कर रहा है अपना गाड़ी का, देखो दोस्तों ओरिजिनल एग्जॉस्ट है, ऐसा ही पड़ा है। ये क्या 47? हाँ लाडले, हाँ तो कट्टा तो अपना स्प्लेंडर एक नंबर लग रहा है इसमें, स्पोक अलॉय, हाँ स्पोक अलॉय में। और अपना लाडला को में लग गया, जो जिसका सामान था उसका वापस हो गया। इसका अलॉय व्हील सब, इसका बैटरी सेटरी सब इसमें वापस लगा दिए, और उसको जैसे लिए थे ना सेकेंड हैंड वैसे लगा दिए। बस अपना टायर और ट्रिम वाला, और बाकी मतलब इसमें कुछ नहीं है, सब इसका टंकी के छोड़ बाकी ये देखो मड गार्ड वगैरह सब चेंज करा लिए हैं ना यार। इसका वो पैनल वो सोल्ड वाला पड़ा है, ये देखो। इसमें कुछ दूसरा वाला लेकर आएंगे, वरना सेल भी कर सकते हैं। बाकी मूड के ऊपर है, सेल तो नहीं करना चाहता। तो अब बचा हमारा वायरिंग का काम बचा है, और अलॉय व्हील चेंज हो गया, बैटरी भी डाल दिए, और अपना वायरिंग का काम बचा नहीं। और इसमें एग्जॉस्ट लगाएंगे, साइलेंसर किधर फिर कहाँ कर दिए, और साइलेंसर उठाना, साइलेंसर उठाना यार अजय, अजय। बल्लू बॉस अपना काम कर रहा है। तो दोस्तों ये देखो अपना ओरिजिनल साइलेंसर, ये अपना लल्ला का है सिंपल साइलेंसर। और बाकी इसका एक और मॉडिफाई साइलेंसर घर में रखा हूँ ना अजय। अपने पास 3 साइलेंसर है ना, मतलब गाड़ी 4 है, क्या बोलते हैं, गाड़ी 3 है और अपने पास साइलेंसर 4 है। आई नहीं तो अपने पास 3 गाड़ी है और साइलेंसर 4 है, दो ओरिजिनल साइलेंसर और 2 मॉडिफाई साइलेंसर है। अजय दोस्त देखो क्या कर रहा है, खाना को बच्चों जैसा खेल रहा है। इधर साइड में काम चल रहा है, और एशिया का दीवार खोद रहे हैं। तो अपना लल्ला तैयार, इसका अब लगा बैटरी तो मस्त है। तो दोस्तों फाइनली अपना लल्ला में बैटरी लग गया, भले हार ना छोटा सा है। ये देखो अपना किंग लिखवाए थे ना, उसका स्टिकर आज भी चमक रहा है, किंग। अजय पाना बेच रहा है, वो देखो पाना ले लो, पाना इतना सारा पाना मेरा ही है ना जी। कितना रुपया लगा रहे हो पाना का भैया? 500, 150 रुपया लेगा कि 150 रुपया देगा? बल्लू बॉस का अपना अलगे रोला है, लगे माफिया। मेरे काम में पूरा काम बिगाड़ना पड़ता है।
हो गया लाडले। ये साकब का हाइट बढ़ाने वाला ना, लगाओगे तो इसको घिस के लगाना पड़ेगा। जो ये वाला अपना बूस है ना, बल्लू उसको घिस। हाँ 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 लाडले। दोस्तों किक से स्टार्ट नहीं कर सकता। गेम हले क्या चल 4 गेम में गाड़ी रोक 4 गियर में स्टार्ट कर रहा है, वो भी किक में। हाँ देखा मोला पकड़ दो। तेल खोलना पड़ेगा, तेल मिसिंग कर रहा है क्या भाई। थोड़ा काम का टाइम हो गया, तो अपना भैंस है तो इनको लेने आ गए। वैसे अपना एग्जॉस्ट बढ़िया काम आता है भैंस खेलने के लिए। नाला उस पार था, फिर नहा लिया अभी। चलो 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 हट चल। जंगल में चरता है अपना भैंस। चल चल। और अजय भाई मज़ा तो बहुत आ रहा होगा भैंस चराने में। दोस्तों हैप्पी होली भोंपू के साथ। दोस्तों पापा जी मेरे लिए भोंपू लाए हैं, देखो हाथी वाला, हाथी का सोंड।